મોહસિન આઝમ મિશન સુરત દ્વારા આયોજિત ઇજતેમાઈ નિખા કાર્યક્રમ સુરત શહેરના અડાજણ દિવાળી બાગ વિસ્તારમાં આવેલા મનપાના કોમ્યુનિટી હોલ ખાતે આજરોજ સંપન્ન થયા હતા કાર્યક્રમમાં એકવીસ યુવક યુવતીઓના નિખા ઇસ્લામી વિધિ અનુસાર ધર્મગુરુઓની હાજરીમાં સંપન્ન થયા છે આ ઇજતે નિખા કાર્યક્રમ સૈયદ હસન અસ્કરી અસરફની સર પરસ્તીમાં યોજાયો હતો આ સાથે સુફી સૈયદ અયુબ અલી અસરફીની નિગરાની હેઠળ આયોજન કરાયું હતું આ કાર્યક્રમમાં જનાબ હાજી ઇબ્રાહિમ વાડીવાલાને

के उस सृष्टि के रचयिता और दुनिया को पैदा करने वाले रब से डरो और जिस दिन मनुष्य अपने उस परवरदिगार से डरना शुरू हो जाएगा तो पूरी दुनिया में अमनो अमान कायम हो सकता है इस वक्त ना तो फौज ना हथियार ना किसी और बलबूते पर अमन शांति कायम हो सकती सिर्फ यही कि हर इंसान गौर करे कि उसे किसने पैदा किया है और वो क्या चाहता है उसकी चाहत के मुताबिक अपनी जिंदगी को जब गुजारना शुरू करेंगे आतंकवाद भी खत्म होगा फसादात भी खत्म होगा भ्रष्टाचार भी खत्म होगा तो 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 दे तो देखिए नि निकाह को प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सबसे बरकत वाला निकाह वो है जो सबसे ज्यादा आसानी से हो जाए तो कोशिश ये होनी चाहिए कि किसी पर बार बोझ ना आए हाँ कोई अपनी मर्जी से अपने बेटे या अपनी बहू अपनी बेटी अपने दामाद की आर्थिक स्थिति को मजबूत करना चाहता है तो उसे खामोशी से उसकी हेल्प करना चाहिए नुमाइश नहीं होनी चाहिए बाकी निकाहों में एक समानता होनी चाहिए ये ना लगे कि, कि किसी अमीर का ये निकाह हो रहा है और दूसरी तरफ किसी गरीब का निकाह हो नाम शेख मोदी शाहफ साहब क्या है એમ જ આપીસ કે આ બધું સારી સોગડ છે બરાબર બીજા ઇસ્લામિક તરીકે બરાબર છે